लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। यहाँ 4 करोड़ की नहर का पहली बारिश में हुआ ये हाल। कटनी। किसानों के खेतों तक पानी पहुंचाने के लिए बहोरी बंद के सकरवारा जलाशय की बनाई गई नहर 1 साल में ही क्षतिग्रस्त हो गई। 4 करोड़ की लागत से बनी नहर कई जगह बह गया, दरारें पड़ गई। किसानों ने बताया कि आज तक नहरों से पानी की सप्लाई सिंचाई के लिए नहीं की गई है। इसके बाद भी नहर के कई स्थानों पर टूट जाने से निर्माण में अनियमितता का उदाहरण माना जा रहा है। इतना ही नहीं, ग्रामीणों ने नहर के काम के दौरान ठेकेदार द्वारा स्थानीय भसुआ मिट्टी व नाले की रेत का उपयोग करने की भी शिकायत दर्ज कराई थी, जिसे जल संसाधन विभाग के अधिकारियों ने नजरअंदाज कर दिया और उसका नतीजा यह हुआ कि सरकार की करोड़ों रुपए की राशि खर्च होने के बाद भी नहर का लाभ किसानों को नहीं मिल पाएगा। निर्माण पूरा होने के बाद भी अधिकारियों ने अभी तक नहर के कार्य का बारीकी से निरीक्षण नहीं किया है। इन स्थानों पर टूटी नहर घनश्याम बाग धाम आश्रम के पास नहर टूट गई, पटिकला पटोरी में टूटने के साथ ही गड्ढे हो गए। 8 माह पूर्व ग्रामीणों ने किया था विरोध। सिंचाई विभाग द्वारा ठेकेदार के माध्यम से नहर का काम कराया गया था, जिसमें स्थानीय भसुआ मिट्टी व नाले की रेत का उपयोग करने पर 10 अक्टूबर 2017 को ग्रामीणों ने विरोध दर्ज कराया था। शिकायत किया नजरअंदाज। किसान राकेश, जनपद सदस्य अनार सिंह, नरेश साहू, जहान सिंह, ब्रज किशोर, जवाहर सिंह पटेल ने बताया कि नहर निर्माण के दौरान अनियमितता की शिकायत पहले ही अधिकारियों से की गई थी। जल संसाधन विभाग के अधिकारियों ने शिकायत को गंभीरता से नहीं लिया। इनका कहना है, सकरवारा जलाशय नहर टूटने की जानकारी मिली है। सर्वेयर ने इस बारे में बताया है, मौका मुआयना कर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी।